अस्सलाम वालेकुम। भाई मैं वीडियो ये इसीलिए बना रहा हूँ कि मैं सैटरडे नाइट को अनवर मकसूद साहब का लिखा हुआ प्ले और कॉपी कैट प्रोडक्शंस का प्रोड्यूस किया हुआ हाउस अरेस्ट देख के आया हूँ। अच्छा, प्ले देख के मेरी एक बात समझ नहीं आ रही। प्ले देख के आपको पता है क्या लगता है? प्ले देख के आपको ये लगता है कि कराची के रहने वाले के हालात इतने ख़राब हो गए हैं कि अब वो लाड़काना के अंदर भी किसी गांव में जाके रह रहा है। मतलब प्ले के अंदर कंटेंट पे तो बात बाद में करेंगे, पहले इस बात पे करें कि उसकी प्रोडक्शन क्वालिटी। मैंने इनके लाइन से सारे प्ले देखे हैं, 14.5 अगस्त, 14.25 अगस्त, जो आखिरी वाला शायद था वो शायद 14.25 अगस्त था। वो प्ले उसको मैं 10 में से 7 दूंगा, बट उसकी प्रोडक्शन क्वालिटी जो थी ना वो बड़ी एक्सीलेंट थी। ये तो ऐसा लग रहा है कि गढ़ी के 4-5 गरीब लड़कों ने मिलके उस शो को प्रोड्यूस किया है। घटिया तरीन सेट और पूरे शो में एक ही सेट था। गिनती के 8 एक्टर्स, उसमें से भी 2 जूनियर। ठीक है। और अच्छा, अब आ जाए उसके प्ले के कंटेंट पे। इतना हॉलो कंटेंट था, इतना हॉलो कंटेंट था, इतना फारिग प्ले था कि मेरी समझ से बाहर है कि किसी होश में बंदे ने इस स्क्रिप्ट को अप्रूव कैसे किया। चुटकुले बिल्कुल उतने ही थे जितनी सलमान खान की किसी फिल्म में होते हैं। ठीक है, उतने ही चुटकुले थे। चुटकुले क्या कहते हैं, मतलब जो पॉलिटिकल जो उनके इन सीरीज के अंदर रहा है कि पॉलिटिकल जो है वो रेफरेंसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। इसमें वो रेफरेंसेस भी इतने माठे थे, इतने वीक थे कि आप अपना सर पकड़ के बैठ जाएं। अच्छा, पर बंदे की टिकट प्राइस 3,000 रुपये। ठीक है, 3,000 रुपये की टिकट। और आप हैरान और परेशान हो जाएंगे कि यार 3,000 रुपये, 400 लोगों का ऑडिटोरियम, और आप उसमें ये शेट दे रहे हो। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ये अनवर मकसूद ने लिखा ही नहीं है। अनवर मकसूद के घर में जो माली आता है, उस माली के भी जान पहचान वाले बंदे ने ये ड्रामा लिखा है। ठीक है, उसने करना ये था, फजूल में कोई शो लिख दो जिसमें एक बच्चा जो है वो उसकी माँ ने उसको अडॉप्ट किया हुआ है, और वो जो है माँ बेटे में आपस में नफरत है, और माँ के साथ उसकी खाला रहती है। ये बिल्कुल फजूल। मतलब 1.5 घंटा ना, मैं 4 दफ़ा मैंने घड़ी देखी है कि अबे 90 मिनट कब होंगे, कब 90 मिनट होंगे। इतना फारिग शो था कि 90 मिनट का शो कहा था, 75 मिनट ख़त्म होने के बाद भी 5 मिनट का फजूल 2 एक्टर टीवी देख रहे हैं और ड्रैग है। मतलब जिस बंदे ने अगर टिकट ली है और 3,000 की टिकट 1,500 में बेच सकता है तो बेच दो, देखने मत जाना। लिटरली पथेटिक वेस्ट ऑफ टाइम है। मतलब कॉपी कैट प्रोडक्शन और दावर से मैं ये बिल्कुल उम्मीद नहीं करता था। और मतलब आईबीए वालों ने जब ये ऑडिटोरियम दिया है, पता नहीं इस्लामाबाद वालों ने क्या किया है कि भाई आपने खुद देखा था इसको, एक दफ़ा भी माना कि इसके ऊपर 2-3 दफ़ा सरकारी ऑब्जेक्शन लग चुका है, शायद उसकी वजह से थोड़ा बहुत कंटेंट कम किया हो, बट भाई कॉमेडी कहाँ है, कहाँ है? मतलब आप एटलीस्ट थोड़ा बहुत तो रंग, जो लोग आप, मैं आपको अभी भी मैं हैरान परेशान हूँ कि जो एक्टर्स ने कपड़े पहने हैं, वो कपड़े भी ऐसा लगता है कि मतलब लास्ट मिनट डिसाइड किए हैं। टोटल 8 लोगों ने, एक आदमी ने 2-2, 3-3 रोल किए हैं। इट्स पथेटिक। मतलब पब्लिक को आप जिसे कहते हैं ना सी बनाना, वो सी भी ना, मैं इज्जत से बोल रहा हूं, इतना बेवकूफ बनाया है इस शो ने। एक बे इंतहा वाहियात मिसफायर है।